आते ही थक गए भाई फैर में तो थके तो नहीं, धूप बड़ी कड़क है यार। खाना खा लेते हैं ना यार। हाँ ये भी सही है, चलो खाना खा रहे। विलासा की तरफ पेप्सी भी 2 नंबर है, किसने उठाया? 2 नंबर उठाया। सारा पेप्सी लेके आया। ये हूँ मैं, ये पराठे करके। हाँ चारा सही नहीं मिला, किसी जगह चारा ढूंढने की कोशिश जारी। नीचे पाँव के नीचे भी पड़ता है। मामा भी देखो कैसा हाँ वो तो अपने लिए चारा लेके आ गए। लंगर किया विलासा यानी छुड़ेला, देखते हैं क्या। हाँ सर कम है दोनों वो है माशाल्लाह, सारे यही दाने लग रहे हैं। पलकड़न माशाल्लाह माशाल्लाह, ये नीला तो था माशाल्लाह। ये सार ने पकड़ा कुकर माशाल्लाह, अच्छा सा। अभी खाने की तैयारी हो रही है भाई। ये गनी भाई कौन सी बिरयानी बना रहे हैं? मटन दुम्बा सिंधी बिरयानी, मटन दुम्बा चिकन आलू बिरयानी। आलू हाँ चिकन सिंधी बिरयानी। हाँ चिकन सिंधी बिरयानी। चिकन सिंधी। हाँ अभी माशाल्लाह बड़ा अच्छा शिकार हो रहा है। 2 मरतबा पत्थर निकाले, अभी तीसरी मरतबा कहीं दे रहा है। हाँ हाँ मगरमच्छ आएगा। मज़ा नहीं है भाई रात को शिकार का। बन रहा है चिकन बन रहा है। चिकन बिरयानी, मटन दुम्बा चिकन विद आलू बिरयानी। हाँ ठंडी हवा।